સૌથી મહત્વના સમાચાર અયોધ્યા કેસમાં સુપ્રીમ કોર્ટે મોટો ચુકાદો આપ્યો છે અયોધ્યા કેસમાં મધ્યસ્થતાનો સુપ્રીમ કોર્ટે આદેશ કર્યો છે સુપ્રીમ કોર્ટે મધ્યસ્થી માટે પેનલનું ગઠન પણ કર્યું છે આ પેનલમાં શ્રી શ્રી રવિશંકર જસ્ટિસ ખલીફુલ્લાનો સમાવેશ કરવામાં આવ્યો છે શ્રી રામ પંચ મધ્યસ્થી પેનલના હશે ત્રીજા સભ્ય રામ મંદિર મધ્યસ્થીથી બનાવવામાં આવે તેવું સુપ્રીમ કોર્ટે જણાવ્યું છે જસ્ટિસ ઇબ્રાહીમ ખલીફુલ્લા પેનલના ચેરમેન રહેશે તો સુપ્રીમ કોર્ટે મધ્યસ્થીની પહેલા જ વાત કરી હતી ત્યારે આજે મધ્યસ્થીથી આ સમગ્ર મામલો ઉકેલવામાં આવે તેવો કોર્ટે આદેશ કર્યો છે આંગે વાતચીત કરવા માટે આપણી સાથે ફોન લાઇનથી વકીલ પી કે પંચોલી જોડાયા છે જી પંચોલી સાહેબ તમારી પાસેથી જાણવા માંગીએ છીએ કે જે આ સુપ્રીમ કોર્ટે જે પેનલનું જે ગઠન કર્યું છે આ પેનલનું શું મહત્વ છે પેનલ એક લીગલ ઓપિનિયન ફોર્મ કરવા માટે અને એમનો પોતાનો રિપોર્ટ આ બાબત માટે સબમિટ કરવા માટે જસ્ટ લાઈક એ સર્ચ ફેક્ટ ફાઇન્ડિંગ કમિટી જેવી વાત છે પેનલ મૂક્યા પછી પણ ધ હોલ ઇસ્યુ ઇઝ સબ જ્યુડિસ બિફોર ધી ઓનરેબલ કોર્ટ એટલે આખી વાતની પાછી ફેર વિચારણા થશે ધીસ મે ક્રિએટ એમ્બિગ્યુટી અને ડિલે ધી પ્રોસીડિંગ જી પંચોલી સાહેબ આ પેનલ કોને કોને સાંભળી શકે છે જી જી પેનલ એ તો કોર્ટના ડિરેક્શનથી કોર્ટ કે એ જે કંઈ પણ આમાં સંબંધિત પાર્ટીઓ છે કન્સર્ન પાર્ટી એ બધાને સાંભળવા પડે જે ધોઝ હુઆર બિફોર ધી કોર્ટ એ બધાને સાંભળવા પડે ન્યાય આપવો પડે અને પછી પોતાનું ફાઇન્ડિંગ એ પાછા કોર્ટમાં રજૂ કરશે કે જ્યાં ધ હોલ ઇસ્યુ ઇઝ સબ જ્યુડિસ બિફોર ધી કોર્ટ જી અને તેમનો જે રિપોર્ટ હશે બધાને સાંભળ્યા બાદ પેનલ જે નિર્ણય આપશે તે જ ફાઇનલ ગણાશે કે પછી સુપ્રીમ તેમાં ફેરફાર કરી શકે ધ કોર્ટ વિલ એક્ટ અપોન ધ રિપોર્ટ એન્ડ ધેન ધે વિલ ગિવ ધેર વર્ડિક્ટ જી જી આભાર જી 24 કલાક સાથે જોડાઈને વાતચીત કરવા માટે તો જે પેનલનું જે ગઠન કરવામાં આવ્યું છે તે તમામ લોકો આની સાથે જે જોડાયેલા લોકો છે તેમને સાંભળશે સુપ્રીમ કોર્ટે મધ્યસ્થી માટે આ પેનલનું ગઠન કર્યું છે કે સુપ્રીમ કોર્ટને ક્લિયર તોર સે સોય મેડિએશન કો ભેજા હે જસ્ટિસ કલીફુલ્લા જો સુપ્રીમ કોર્ટ કે રિટાયર્ડ જજ હે વો મેડિએશન કે ચેરમેન રહેંગે શ્રી શ્રી રવિશંકર જો એક સામાજિક કાર્યકર્તા હે વો ઇસ મેટર મે મેડિએશન રહેંગે ઓર જસ્ટિસ પંચુ ઇસ મેટર મે મેડિએશન રહેંગે જે મામલા ફૈઝાબાદ મે હોગા 8 હફતે કે અંદર મેડિએટર કો અપની રિપોર્ટ સુપ્રીમ કોર્ટ કે સામને સબમિટ કરની હે ઓર સુપ્રીમ કોર્ટ ને ક્લિયર તોર સે મીડિયા કો મના કિયા હે મીડિયા ઇલેક્ટ્રોનિક ઓર પ્રિન્ટ દોનો કો ઇસ મેટર કી રિપોર્ટિંગ કરને સે करेंगे लेकिन जो आपने नाम तीन सुझाए थे उसके अंदर उनके अलग नाम निकल के सामने आए हैं जिनमें एक जस्टिस नहीं भी है आपको लगता है ये तीनों जो है निष्पक्ष तौर पे आपको बात ये हम लोग निष्पक्ष ढंग से निर्णय करेंगे उसे ये कबूल करते हैं तो ठीक है हमारा कोई ऐतराज नहीं है लेकिन यदि आपस में ही लोग निर्णय कर सकते हो तो तीसरे व्यक्ति उसे देखा करें सुना करें समझा करें आप बहुत लंबे समय से लड़ाई लड़ते आ रहे हैं लगता है कि हम सही ओर जा रहे हैं हम बिल्कुल सही ओर जा रहे हैं देश में शांति राम राज्य की स्थापना रामायणकार ने लिखा है दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज्य का हूँ नहीं व्यापा हम लोग शारीरिक मानसिक और आर्थिक ढंग से दुखी हैं तो इस दिशा में यदि जाना हो तो हम लोग सब मिलकर चलें क्योंकि उस पर एक मीडिया को रिपोर्ट के लिए भी उन्होंने मना किया आपको लगता है कई बार क्योंकि राजनीति इस पर ज़्यादा होती रही है अयोध्या मसले पर हम राजनीति से अलग हट के ये देश सबका है सब शांति से जी सकें राम ने भी अपनी प्रजा को इसी प्रकार से पाला था कुरान में भी आया है रूहे आलमीन आलमीन माने जन जगत के कण कण में खुदा की रूह है तो हम क्या वो देखने और विचारने और समझने लायक हैं एक मनुष्यता के लिए इंसानियत का एक तकाजा है बस बराबर कोई बड़ा आदमी हो पैसे वाला आदमी पैसे के दम पर वो समझौता करा ले दोनों पार्टियों के संभव नहीं है हाँ न्यायालय अगर इसमें इन्वॉल्व है तो कुछ जैसे भी इन किन प्रकार हम लोगों को अब रामलला के भव्य मंदिर का निर्माण चाहिए चाहे समझौते से हो चाहे अदालत के फैसले से हो चाहे सरकार के द्वारा हो इन किन प्रकार अब विलम्ब बर्दाश्त नहीं बहुत प्रतीक्षा हमने कर लिया कोई बात नहीं है यदि कोई दूसरा है तो बात वो भी बातचीत ही करेगा कोई दिक्कत नहीं है हम थोड़ा सा
अथराइज व्यक्ति जो है वो कोर्ट के लोग हों, जज लोग हों तो अच्छा है। उसमें श्री रविशंकर भी है, दो लोग जज हैं, श्री रविशंकर भी हैं। यदि मीडिया जाती है तो मीडिया की बात जब पूरे देश में पहुंचती है तो नेता लोग फिर राजनीति करते हैं, और मेरी समझ से कोर्ट ने इसीलिए रोका है मीडिया को कि जिससे कि राजनीति ना हो। तो मध्यस्थता माटे पैनल नू गठन करवामा आव्यू छे। त्रण व्यक्तिओनी पैनल जे छे ते मध्यस्थता करशे अने त्यार बाद तेमनो निर्णय संभळावशे। अयोध्या केसमां मध्यस्थतानो सुप्रीम कोर्टे आदेश कर्यो छे। मध्यस्थी माटे पैनल नू गठन करवामा आव्यू छे अने 8 सप्ताहनी अंदर मध्यस्थी बाद जे आ पैनल जे छे ते पोतानो निर्णय संभळावशे। तो राम मंदिर मध्यस्थी बनावामां आवे तेवी वात सुप्रीम कोर्टे कर्यो छे। मध्यस्थी माटे सुप्रीम कोर्टे आदेश कर्यो छे। प्रोग्रेस रिपोर्ट माटे 4 अठवाडियानी मुदत आपवामां आवी छे। तो अयोध्या मुद्दा उपर हिंदू मुस्लिम समुदाय वच्चे पहलेथी ज तणाव जोवा मळी रह्यो छे, त्यारे सुप्रीम कोर्टनो आ चुकादो खूब ज महत्वनो छे। मान्यता छे कि विवादित जमीन उपर भगवान रामनो जन्म थयो हतो, माटे हिंदू लोग कही रहा है कि त्यां राम मंदिर बनवु जोईए। हिंदुओं दावो छे कि मंदिर तोड़ी अने अहीं मस्जिद बनाववामां आव्युं छे, त्यारे राम मंदिर जल्दी में जल्दी अहीं निर्माण पामे तेवी लागणी हिंदुओंनी छे। त्यारे सुप्रीम कोर्ट तरफथी आजे आ मुद्दे आ महत्वनो आदेश करवामां आव्यो छे। सुप्रीम कोर्टे चुकादो आपता जणाव्युं छे कि मध्यस्थीथी आ राम मंदिर बनाववामां आवे। Namely the Sunni Central Waqf Board, and therefore when the Honorable Court mentioned mediation, we were very happy and we accepted it. And when the court said you please give names, we gave 3 names of 3 retired judges of this Honorable Court for the maintenance of impartiality. But I suppose the court in its wisdom has done whatever it has done, and we must honor the wishes of this Honorable Court. The court has also said that the mediation panel should provide a report within 4 weeks from the date that it starts. So I don't think there's very much time that is involved in it. And as I've always said, we will always give peace a chance. And we want to talk directly to the Sunni Waqf Board. But what about the 3 names which comes out, sir? Do you agree all are the neutral names? I would like to again reiterate that the Honorable Court has done whatever. So, madhyasthini pehla Hindu सभा द्वारा एवं कहेवामां आव्युं हतुं के मध्यस्थीनी जरूर नथी, कोर्ट पोतानो निर्णय संभळावी दे, परंतु सुप्रीम कोर्टे आ महत्वनो आदेश कर्यो छे। मध्यस्थी वाटे एक पेनलनुं गठन करवामां आव्युं छे। 1 अठवाडियानी अंदर मध्यस्थतानी प्रक्रिया शुरू करी देवामां आवशे। प्रोग्रेस रिपोर्ट माटे 4 अठवाडियानी मुदत आपवामां आवी छे। राम मंदिरनी जग्या न बदली शकाय तेवुं सुब्रमण्यम स्वामीए निवेदन आप्युं छे। मस्जिद इस्लामनो अनिवार्य हिस्सो नथी तेवी पण वातो करवामां आवी रही छे। एटले के जे आ विवाद जे छे ते राजकीय रीते वधु न वकरे ते माटे जे महत्वनो निर्णय सुप्रीम कोर्ट द्वारा करवामां आव्यो छे। मध्यस्थीनी वात करवामां आवी छे। मध्यस्थीथी आखा ए मामलानो उकेल लावामां आवे तेवुं कह्युं छे। मुस्लिम पक्ष आप इसको कैसे देखता है? आई रिप्रेजेंट सुन्नी वक्फ बोर्ड, यूपी सुन्नी सेंट्रल बोर्ड, दैट इज ए स्टेट्यूटरी बॉडी। Of course, we have said that we'll agree, and whatever we have to say about this, we will appear before mediators and put our submissions. लेकिन सर यहाँ पर जो है 3 सदस्यीय जो वो पैनल बनाया गया है, तो उस पे जो सब लोग आप लोग सहमत हैं तीनों नामों को लेकर के, या उस पर भी जो कहीं कोई? अगर हमें इस बारे में कुछ कहना है तो हम वहाँ अपीयर होके ही कहेंगे। जी सर, और सुप्रीम कोर्ट ने भी मना किया है कि हम लोगों को कुछ पब्लिक स्टेटमेंट नहीं देना है, पहले से भी ऑर्डर्स हैं, तो हमको कुछ भी कहना है तो जो भी हमारी तरफ से अपीयर होंगे फैजाबाद में होने के पहले तो आप बता सकते हैं। नहीं बता, हमें जो भी कहना है मेडिएटर्स मेडिएशन में पार्टिसिपेट होकर कहेंगे। आपको लग रहा है 8 हफ्ते में सर सॉल्यूशन आएगा? नहीं, तो इट इज फॉर लर्नेड मेडिएटर्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट करेंगे और टाइम के लिए, इट इज फॉर देम टू डिसाइड। एक अच्छी पहल है सुप्रीम कोर्ट की तरफ। ऑफ कोर्स
इतना लंबा डिस्प्यूट है। बट हिंदू पार्टीज आर नॉट हैप्पी विद इट, दे आर अपोजिंग इट। आई एम नॉट होल्डिंग देयर ब्रीफ, आई एम नॉट होल्डिंग देयर ब्रीफ, आई एम स्पीकिंग फॉर माय सेल्फ। ओके सर, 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 सर। तो हवे त्रण सभ्योनी पेनल लावशे अयोध्या विवाद नो उकेल। एक अठवाडियानी अंदर मध्यस्थतानी प्रक्रिया शुरू करवामां आवशे, मध्यस्थी माटे लोकोने सांभळवामां आवशे। आ विषय वधु जानकारी माटे हितेन आपणी साथे दिल्ली थी फोन लाइन थी जोडाया छे। जी हितेन, त्रण सभ्योनी पेनल नुं गठन करवामां आव्युं छे, सुप्रीम कोर्टे आजे आ खूब ज महत्वनो आदेश कर्यो छे, मध्यस्थी थी उकेल लावानी वात करी छे। बिल्कुल, गत सुनावणी दरमियान क्यांक ने क्यांक जे सुप्रीम कोर्टनी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच छे तेने जे हिसाबे टिप्पणी करेली के समग्र मामलो लोकोनी भावनाओ साथे जोडायेलो छे, गंभीर टिप्पणी हती, तेने जोता सुप्रीम कोर्टे कह्युं हतुं के मध्यस्थी थी कोर्टनी बहार समग्र मामलानुं निराकरण जल्दी थी जल्दी लावामां आवे अने एक आ पेनलनुं गठन करवामां आव्युं छे, जेना वडा रहेशे जस्टिस इब्राहिम खलीफुल्ला, श्री श्री रविशंकर सभ्य रहेशे, देखिए, आज हमने माननीय सुप्रीम कोर्ट में प्रेसिडेंट ऑल इंडिया हिंदू महासभा की तरफ से तीन नाम दिए थे हमारे अधिवक्ता विवेक शर्मा जी और हम लोगों ने मंथन करके, लेकिन आज माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो तीन नाम दिया है वास्तव में बहुत ही सराहनीय दिया है और हम आशा करते हैं वो तीनों नाम त्रिदेव की तरह होगा, ब्रह्मा विष्णु महेश की तरह होगा। निश्चित रूप से ये जो विशाल एक समस्या बनी हुई है देश के लिए और हिंदू मुस्लिम एकता का एक प्रतीक साबित होगा और राम मंदिर के लिए मार्ग प्रशस्त होगा, क्योंकि इसमें जो श्री श्री रविशंकर जी का भी नाम है वो बहुत ही सराहनीय, क्योंकि शुरू से हम लोग इसमें कार्य करते रहे। पिछले दिनों हम लोग जो है काफी इसके लिए प्रयास किए कि राम मंदिर के लिए वो हो, उसमें मुस्लिम पक्षकार भी आए, लेकिन राजनीतिक हस्तक्षेप के कारण हमेशा डिस्टर्ब हो जाता था, तो अब निश्चित रूप से उस समस्या का समाधान हो जाएगा और निश्चित रूप से हम लोग पूरा सहयोग देने को तैयार हैं। और इसमें एक बहुत बड़ी जो विवाद जानबूझ करके राजनीतिक विवाद बना दिया गया था उस पर पटाक्षेप हो जाएगा और सभी हम पक्षकारों से अपील करते हैं, चाहे हिंदू या मुस्लिम की वो भी आए और सकारात्मक, नकारात्मकता नहीं, एक देश के लिए एक सोचे और देश को पूरे विश्व में एक नाम हो करें, क्योंकि विवाद खत्म होगा, पूरे विश्व में भारत उभर के आएगा। धन्यवाद। तो जे रीते हिंदू संगठन साथे जोड़ायेला साधु संतो प्रतिक्रिया आपी रहा छे, तेओ पण आ निर्णय थी खुश जणाई रहा छे। पहला जे रीते हिंदू सभा द्वारा प्रतिक्रिया आपवामां आवी हती के मध्यस्थी थी कोई उकेल नहीं आवे, परंतु हवे तेओ पॉजिटिव जणाई रहा छे। तो सुब्रमण्यम स्वामी ए पण महत्वनुं निवेदन आप्युं छे, मस्जिद बीजी जग्याए पण बनावी शकाय छे। सुब्रमण्यम स्वामी विवादित निवेदनो माटे जाणीता छे। राम मंदिर अयोध्या में ज बनशे तेवुं सुब्रमण्यम स्वामी ए कह्युं छे। राम मंदिर नी जग्या न बदली शकाय तेवुं पण निवेदन तेमणे कर्युं छे। मंदिर बीजी जग्याए, मस्जिद बीजी जग्याए पण बनावी शकाय, ज्यारे के राम मंदिर अयोध्या में ज बनशे तेवी वात तेमणे करी छे। तो सुब्रमण्यम स्वामी ए आ महत्वनुं निवेदन आप्युं छे, मस्जिद बीजी जग्याए पण बनावी शकाय छे, परंतु राम मंदिर बीजी जग्याए न बनी शके ते अयोध्या में ज बनशे तेवुं निवेदन सुब्रमण्यम स्वामीए कर्युं छे। तो सुप्रीमना आदेश बाद आ प्रतिक्रियाओ मळवानी पण शरू थई गई छे। सुप्रीम कोर्टे राम मंदिर विवादमां आजे आ महत्वनो चुकादो आप्यो छे। राम मंदिर माटे मध्यस्थी पेनलनुं गठन करवामां आव्युं छे। ऑलरेडी सेड दैट वी विल कोऑपरेट विथ द मीडिएशन, देयरफॉर मीडिएशन पेनल हैज बीन कॉन्स्टिट्यूटेड एंड नाउ व्हाटएवर वी हैव टू से we will say for the mediation panel, not outside. बस देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने मैटर को उसको मीडिएशन के लिए रेफर किया है और हम पहले ही बात कर चुके हैं, अगर मीडिएशन की कोई एफर्ट होगी तो उस पर हम कोऑपरेट करेंगे, लिहाजा हम मीडिएशन में कोऑपरेट करेंगे। अब बाकी जो कुछ हमको कहना होगा वो मीडिएशन पैनल के सामने ही कहेंगे, मीडिया में या बाहर कुछ नहीं कहेंगे। बस
तो तमाम पक्षकारों हवे तेमने जे कई पण कहेवू हशे ते पेनल नी सामे ज कहेशे, मध्यस्थी प्रक्रिया दरमियान ज कहेशे, अने आ मध्यस्थी प्रक्रिया नु कवरेज मीडिया नहीं करी शके तेवो आदेश पण सुप्रीम कोर्टे कर्यो छे। तो सुप्रीम कोर्टे आ महत्वनो चुकादो आप्यो छे। तमाम पक्षकारों हवे मध्यस्थी प्रक्रिया दरमियान पोतानो पक्ष मध्यस्थी पेनल सामे राखी शकशे। अने आ तमाम पक्षकारों ने सांभळ्या बाद आजे त्रण सभ्योनी पेनल बनाववामां आवी छे। ते त्रण सभ्योनी पेनल पोतानो निर्णय संभळावशे, एटले आ आखी प्रक्रिया जे छे ते आठ हप्ता सुधी चालशे।